माइक्रोवेव के फंक्शन सिलेक्ट करने के लिए स्टैंड बाय फंक्शन की 3 सेकंड के लिए प्रेस करें। ये आपको फर्स्ट प्रीसेट सेटिंग माइक्रो मोड पर ले आएगा। एलईडी में टॉप लेफ्ट आपको माइक्रोवेव का सिंबल शो कर रहा है। सेंटर में 1 डिस्प्ले कर रहा है जो कुक टाइम है। उसी के नीचे 800 शो करता है जो माइक्रोवेव की पावर है। आप माइक्रोवेव 1 मिनट के लिए 800 वॉट पर स्टार्ट कर सकते हैं। उसके लिए लास्ट बटन प्रेस करें। माइक्रोवेव 1 मिनट के लिए 800 वॉट पर स्टार्ट हो गया है। फंक्शन डिसकंटिन्यू करने के लिए फर्स्ट स्टैंड बाय फंक्शन की प्रेस करें। आप माइक्रोवेव का टाइम और पावर भी एडजस्ट कर सकते हैं। टाइम सेट करने के लिए टाइमर बटन प्रेस करें। टाइम ब्लिंक करेगा। प्लस या माइनस से टाइम सेट कर सकते हैं। मैक्सिमम टाइम 90 मिनट्स का है जो 1 सेकंड की रेंज पर काम करेगा। पावर सेट करने के लिए सब अदर फंक्शन की प्रेस करें। पावर ब्लिंक कर रही है। प्लस या माइनस कर पावर सेट कर सकते हैं। मिनिमम 0 जो कूल मोड है वहाँ से लेकर मैक्सिमम 1000 पावर तक सेट कर सकते हैं। स्टार्ट करने के लिए लास्ट स्टार्ट बटन प्रेस करें।